मैं आज दुनिया भर के वैक्सिन मेनिफेक्चर्स को भी आमंत्रित करता हूँ, कम, कम, मेक वैक्सिन इन इंडिया, अध्यक्ष महोदाए, आज हम सब जानते हैं कि मानव जीवन में टेक्नोलोजी का कितना महत्व है, लेकिन बदलते हुए विश्वम है, टेक्नोलोजी विट डेमोक्रिटिक वैल्यूज ये सुनिशित करना भी आवशक है, भारती ये मूल के डॉक्टर्स, इनोवेटर्स, इंजीनियर्स, मैनेजर्स, किसी भी देश में रहें, हमारे लोकतांत्रिक मुल्य, उन्हें मानवता की सेवा में जूटे रहने की पेरणा देते रहते हैं, और ये हमने इस कोरोना काल में भी देखा, अध्यक्ष महोदय कोरोना महमारी ने विश्व को ये भी सबक दिया है, कि वैश्वीक अर्थिववस्ता को अब और अधिक दावर सहिभाय किया जाएं, इसके लिए ग्लोबल वेल्यू चेंज का विस्तार आवशक है, हमारा आत्म निर्भर भारत अभ्यान इसी भावना से प्रेरित है, ग्लोबल इंडिस्ट्रियल ट्राइवर्सिफिकेशन के लिए भारत विश्व का एक लोकतांत्रिक और भरोसे मंद पार्टनर बन रहा है, और इस अभियान में भारत ने, एकोनमी और एकोलोजी दोनों में बहतर संतुलन स्थापित किया है, बड़े और विक्सित देशों की तुलना में, क्लाइमेट एक्शन को लेकर, भारत के प्रयासों को देखकर, आप सभी को निश्चित ही गर्ब होगा, आज भारत बहुत तेजी के साथ 450 गीगावर्ट रिणियोबल एनर्जी के लक्ष की तरफ बढ़ रहा है, हम भारत को दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन हब बनाने के अभियान में भी जुट गए है, हमें अपनी आने वाली पीडियों को जवाब देना है कि जब फैसले लेने का समय था, तब जिन पर विश्व को दिशा देने का दैत्व था, वो क्या कर रहे थे, आज विश्व के सामने, रिग्रेसिव थिंकिंग और एक्स्ट्रीमिजम का खत्रा बढ़ता जा रहा है, इन परिस्थितियों में पूरे विश्व को साइन्स बेज रेश्टनल और प्रोग्रेसिव थिंकिंग को विकास का आधार बनाना ही होगा, साइन्स बेज एप्रोच को मजबूत करने के लिए बारत एक्स्प्रियंस बेज लर्निंग को बढ़ावा दे रहा है, हमारे हाँ स्कूलों में हजारों अटरल टिंकरिंग लैप्स खोली गई हैं, इंक्यूमेटर्स बने हैं और एक मजबूत स्टार्ट अप इको सिस्टिम विक्सिस हुआ है, अपनी आजादी के 75 वर्ष के उपलक्ष में, जब हम आजादी का अमरित महोत्सों मना रहे हैं, भारत 75 ऐसे सेटलेट्स को अंतरिक्ष में भेजने वाला है, जो भारतिय विध्यार्थी स्कूल कॉलेजों में बना रहे हैं, अद्दक जी दूसरी और रिग्रेसिव थिंकिंग के साथ जो देश आतंगवात का पोलिटिकल टूल के रुपे इस्तमाल कर रहे हैं, उन्हें ये समझना होगा कि आतंगवात उनके लिए भी उतना ही बड़ा खत्रा है,